हेलो नमस्कार दोस्तों। तो इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे राजस्थान एलडीसी एग्ज़ाम 2018 जो हुआ था उससे रिलेटेड कुछ महत्वपूर्ण बातें जो कि बार बार आपके जो कमेंट्स आ रहे थे, क्वेश्चंस आ रहे थे कि रिजल्ट कब आने वाला है, कल टॉप क्या रहेगी, टाइपिंग की तैयारी करनी चाहिए या फिर नहीं करनी चाहिए। तो सिंपल सी बात यह है कि रिजल्ट का तो बहुत पहले ही आ गया था कि 1 महीने के अंदर अंदर आ जाएगा। तो 15 या 20 दिन के अंदर अंदर इसका रिजल्ट भी आ जाएगा और मेरिट इसकी 40% से ऊपर जाने वाली है नहीं। तो इसी चीज़ों के बारे में हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। मैं हूँ प्रहलाद सारण, और अगर आप लोगों ने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इस बटन पे ओके करके सब्सक्राइब कर लीजिए। पास वाला बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना ताकि आने वाले जितने भी वीडियोस रहेंगे या फिर जो हम रोजाना लाइव टेस्ट करते हैं उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा, जो कि हम रोजाना 9:30 लाइव टेस्ट करते हैं। और इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जो एलडीसी का जो एग्जाम हुआ था, कुछ महत्वपूर्ण बातें, कट ऑफ क्या रहनी चाहिए, रिजल्ट कब तक आएगा, टाइपिंग किस तरह से होगी, कितने नंबर की होगी, टाइपिंग करें या ना करें। बहुत सारे क्वेश्चंस थे, आप लोगों के कमेंट्स देखे थे मैंने, और फिर मैंने बहुत सारे वीडियोस भी देखे थे ज्ञानी बाबा के, जो बहुत सारे ज्ञानी बाबा हैं यहाँ पे, उन्होंने अलग अलग अपने अपने जो विचार हैं वो प्रकट किए हैं। कि कोई कह रहा था जलेबी बांट दो इतने नंबर आ रहे हैं, तो कोई कह रहा था साला से पैदल चले जाओ। कोई ये जरूरत भी नहीं है कि मेरिट क्या रहने वाली है क्या नहीं रहने वाली है, क्योंकि राजस्थान पुलिस का आप रिजल्ट देख चुके हो। तो सिंपल सी बात यही है कि राजस्थान तक खाली हो गए, ठीक है। जहाँ फिजिकल तक नहीं पहुंचे थे, इतना नॉर्मल फिजिकल था, तो यहाँ तो टाइपिंग होने वाली है, वो भी हिंदी इंग्लिश दोनों में। और टाइपिंग कितनी हार्ड होती है आप सभी जानते हो। अगर किसी ने टाइपिंग की अगर तैयारी स्टार्ट कर दिया तो उसे आइडिया हो गया होगा कि हिंदी की टाइपिंग कितनी मुश्किल है और कितना मुश्किल है हिंदी की टाइपिंग सीखना और फिर उसे पार करना, ठीक है। तो सिंपल भाषा में अगर समझें, अगर आपके पास दिमाग है, अगर आपका दिमाग काम कर रहा है, अगर आपने मेरिट पीछे की देखी है, तो अगर आपका 40 कंप्लीट है तो आपको टाइपिंग के लिए जाना पड़ेगा। अगर आपका 40% हो रहा है दोनों पेपरों में तो आपको टाइपिंग के लिए जाना पड़ेगा, वो बुलाएंगे। लेकिन फर्क ये पड़ता है कि अगर आप आज ही अगर टाइपिंग करना शुरू कर देते हो तो बाद में आपको अफसोस नहीं होगा, लेकिन फिर अफसोस सिर्फ अफसोस होगा, फिर कुछ नहीं होने वाला है। अगर अभी आपकी 40 कंप्लीट है, अगर आप सोच रहे हो कि मेरिट बहुत ऊपर जाएगी, हम तैयारी नहीं कर रहे हैं, तो फिर सिर्फ अफसोस बचेगा। फिर सोचोगे काश टाइपिंग अगर कर लेते, इन ज्ञानी बाबा के चक्कर में ना पड़ते तो, ठीक है। क्योंकि राजस्थान पुलिस का हाल देख चुके हो, राजस्थान पुलिस में भी लोगों ने मेरिट कितनी कितनी बताई थी, और जिनकी 40 कंप्लीट थी वो फिजिकल के लिए गया था, और जिसका फिजिकल क्लियर हो गया वो सारे सेलेक्ट हुए हैं। 1 या 2 जिलों की अगर बात छोड़ दें तो वो सारे सेलेक्ट हुए हैं। आधे से ज्यादा तैसे पद भी खाली हो गए, तो मेरिट जाएगी कहाँ पे। साइंस इतनी ज्यादा हार्ड थी, बहुत ऐसा नहीं कि सारे पेपरों में एक जैसी थी, लेकिन साइंस चारों पेपर में हार्ड थी। मैथ लेवल की थी, तो बहुत सारे ऐसे हैं जिन्हें साइंस नहीं आ रही, साइंस आ रही उन्हें मैथ नहीं आ रही। बहुत सारे तो ऐसे जिनकी 40 कंप्लीट नहीं होने वाली, तो आप लोगों की एटलीस्ट 40 तो कंप्लीट हो रही है। वैसे भी आप लोगों ने आंकड़े देख लिए होंगे, जितने फॉर्म भरे गए थे 50 से 56% लोग ही है जिन्होंने पेपर दिया था उनमें से। इसके अलावा सबसे प्लस पॉइंट क्या मालूम है, सबसे प्लस वाला पॉइंट ये है कि जितने लोग राजस्थान पुलिस में सिलेक्ट हुए हैं सबने एलडीसी का पेपर दिया था, ठीक है। सबने एलडीसी का पेपर दिया है, तो ये मान के चलिए कि वो जितने लोग सिलेक्ट हो रहे हैं कुछ तो इसमें होंगे, तो उनको ज्वाइनिंग मिल गई। 2nd ग्रेड 3rd ग्रेड जितने भी जो टीचर थे जिन्होंने सबने एग्जाम दिया था सबको ज्वाइनिंग मिल गई है। और भी बहुत सारे, जब तक इसका रिजल्ट आएगा फाइनल, जब एलडीसी का फाइनल रिजल्ट आएगा तब तक बहुत सारी ऐसी भर्तियां और है जिनके रिजल्ट आ जाएंगे, जिन्हें ज्वाइनिंग मिल जाएगी। तब मान के चलिए कि सेलेक्ट बंदे भी तो वहां जाएंगे ना, है ना। तो अभी कुछ ही मत सोचिए, सारी चीजों पर टाइपिंग करना शुरू कर दीजिए। आप इंग्लिश की टाइपिंग कर लोगे थोड़ा सा इजी होता है, लेकिन हिंदी की टाइपिंग रियली में बहुत ज्यादा हार्ड हो रही है। इवन मैं खुद हिंदी की टाइपिंग सीख रहा हूँ ताकि मुझे पीडीएफ दोबारा किसी और से ना बनवानी पड़े बार बार, लेकिन हिंदी की टाइपिंग बहुत मुश्किल होती है और टाइम बहुत कम है। और जैसा कि जितने अभी आप जिस तरह से रिजल्ट आ रहे हैं, ज्वाइनिंग दी जा रही है, तो बहुत कम टाइम है, 15-20 दिन में रिजल्ट आ जाएगा। और रिजल्ट आने के 10 दिन के अंदर अंदर आपको टाइपिंग के लिए बुला लिया जाएगा। आप कीबोर्ड के बटन तक याद नहीं कर पाओगे उन 15 दिनों में रिजल्ट के। अगर आप सोच रहे हो कि रिजल्ट आने के बाद में आप टाइपिंग सीख लोगे तो कभी नहीं कर पाओगे। इसलिए अगर आपका 40 कंप्लीट है तो आज ही तैयारी करना शुरू कर दीजिए। जल्दी आने के चक्कर में बहुत नुकसान होने वाला है, क्योंकि आधे से ज्यादा बच्चे ऐसे हैं जो टाइपिंग नहीं कर रहे हैं, ठीक है। रिजल्ट आने के बाद में टाइपिंग करना शुरू करेंगे, 15 दिन 20 दिन के बाद में टाइपिंग के लिए बुला लिया जाएगा। इतने दिनों में टाइपिंग होगी नहीं और वही होने वाली चीजें पद खाली रह जाएंगे, ये कंडीशन होगी। या तो फिर ऐसा होगा कि दोबारा रिजल्ट निकालने पड़ेगा, जिनका 40 के बच्चे दोबारा में आ जाएंगे, या फिर पद खाली रह जाएंगे, ठीक है। समझ सीधे। तो अगर सीरियसली अगर आपकी 40 कंप्लीट है, 40 से अगर ज्यादा मारना है तो बहुत बढ़िया बात है। क्योंकि देखिए हिंदी इंग्लिश का जो पेपर हुआ था ना, सबके 90-100 नंबर लगभग सबके हैं,
बाद पहले पेपर की है जिसमें साइंस, मैथ और जीके था। और उसकी अगर 40 कंप्लीट है तो आज ही टाइपिंग जाना शुरू कर दीजिए। और 100 नंबर की टाइपिंग है, बिल्कुल भी इजी नहीं है, थोड़ा सा ध्यान दे लेना, स्पीड बढ़ानी होगी, याद भी करना। आप 1 महीने तो हिंदी के कीबोर्ड के बटन याद करने में लग जाएंगे, ठीक है। और कुछ नहीं है, बस इतना ही कहना है कि अगर आपका सिलेक्शन हो गया है तो आप सभी को बधाई हो। जो अभी लाइन में हैं, जिनका होने वाला है, वो थोड़ी और मेहनत कीजिए। और अगर आपका एलडीसी का पेपर थोड़ा सा अगर डाउन हो गया, अच्छा नहीं है, तो कोई बात नहीं, और भी बहुत सारे एग्जाम है। एसआई का एग्जाम आ रहा है तो उसकी कीजिए, और भी लेवल असिस्टेंट का एग्जाम है वो तैयारी कीजिए। सेकंड ग्रेड का एग्जाम चल रहा है, आने वाला है, ठीक है। तो बहुत सारे एग्जाम है, हम मिल के अच्छे से मेहनत करेंगे। और भी रोजाना पीडीएफ आप लोगों को मिल ही रही है, रोजाना लाइव टेस्ट हो रहे हैं, और बहुत जल्द वेबसाइट भी बन जाएगी। तो लाइव टेस्ट, फुल लाइव टेस्ट और क्यूज है वो भी हम अलग से स्टार्ट और कर देंगे। और बाकी के जो भी अगर आपके क्वेश्चन होते हैं वो कमेंट कर दीजिए सारे। और इसके अलावा पर्सनली आप इंस्टाग्राम पे मैसेज कर सकते हो, फेसबुक पे मैसेज कर सकते हो। फेसबुक पेज अगर लाइक नहीं किया तो प्रहलाद सारन सर के नाम से है, आप सर्च करके लाइक कर लीजिए। रोजाना लाइव टेस्ट भी करते हैं वहाँ पे, सारे पीडीएफ अपलोड करता हूँ मैं, और क्यूज भी बहुत आती है, यानी रोजाना क्वेश्चन अपलोड करते हैं वहाँ पे अलग अलग टाइप के।